ब्रेकिंग न्यूज। एयर इंडिया फ्लाइट AI 171 अहमदाबाद से लंदन टेक ऑफ के कुछ सेकंड बाद क्रैश हो गया। मेघानी नगर के क्राउडेड रेजिडेंशियल जोन में बीजे मेडिकल कॉलेज के बॉयज हॉस्टल के छड़ पर प्लेन गिरा, और वो भी लंच टाइम में। 249 लोगों की मौत, 9 जूनियर डॉक्टर्स की मौत हुई, सिर्फ एक सर्वाइवर ब्रिटिश पैसेंजर विश्वास कुमार रमेश सीट 11A। वह टूटे हुए एग्जिट से बाहर निकले। विक्टिम्स में इंडियंस, ब्रिटिश, पोर्चुगीज, कनेडियंस शामिल। DNA आइडेंटिफिकेशन जारी, परिवार जवाब का इंतजार कर रहे हैं। एक ब्लैक बॉक्स मिल चुका है। शुरुआती जांच में विंग फ्लैप एरर की आशंका। इंडिया और UK शोक में डूबे। ताजा अपडेट्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।